अगर आपको ये लगता है कि आप माउथ ब्रीदर हैं और इस बात का बारे में आपको जरा सा भी डाउट है, तो आपको किसके पास जाना चाहिए ये चेक कराने के लिए कि आप मुंह से सांस लेते हैं और या नाक से सांस लेते हैं। ईएनटी स्पेशलिस्ट, जो नाक कान गला रोग के विशेषज्ञ होते हैं वो, या एक योग्य दंत चिकित्सक डेंटिस्ट, इनके पास जाके आपको इसका चेकअप कराना है और आपको बताना है कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं मुंह से सांस ले रहा हूं, आप कृपया करके चेक करके बताइए कि मुझे ये प्रॉब्लम है या नहीं।